एवरीवन, वेलकम बैक टू सोनल्स व्लॉग्स। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत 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 अच्छे होंगे। अपना लॉन्ग टाइम जो है मिला हुआ है, बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे फैमिली के साथ। तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो, ये सौरभ जो है, ये जो हम लोग का प्लास्टिक का ये एक बॉक्स रखा हुआ था, डब्बा रखा हुआ, तो इसको एक्चुअली हम लोग काट रहे हैं और इसमें पानी भर देंगे तो गाय के लिए पानी पीने के लिए हो जाएगा। इसको हम बाहर रख देंगे क्योंकि गर्मी आने वाली है ना, तो बहुत ज़्यादा लोगों को प्यास लगती है, तो अच्छा रहेगा उनके लिए। और मैंने पनीर पराठा की तैयारी कर ली है और पनीर पराठा का मैंने मसाला तैयार ही किया था। नन्नू उठ गई थी तो मैंने बोला चलो पहले नन्नू को ब्रश वगैरह करा देती हूँ, उसको दूध वगैरह दे देती हूँ, जो भी खाना है उसको खा लेगी वो। देन उसके बाद फिर मैं अपने किचन में ब्रेकफास्ट की तैयारी करूँगी। नन्नू को ब्रश कराने में बहुत टाइम लगता है यार, मतलब मुझे पूरे पूरे 10-15 मिनट चाहिए होते हैं उसका मूड बनाने में। नाटक इतने होते हैं ना उसके। फिर ब्रश करने के बाद मैंने जल्दी से उसके लिए ही पराठा सबसे पहले बना दिया। नमक मतलब मिर्च वाला, विदाउट मिर्च वाला। थोड़ा सा मैंने इसमें हरी मिर्च डाली है जिसको हम निकाल सके। लाल मिर्च पाउडर हम लोग वैसे कम यूज़ करते हैं। तो पराठा बनाने के बाद उसको खिला दिया है। फिर मैंने सबके लिए बनाया पराठा। फिर उसके बाद मैंने नन्नू को नहला भी दिया है और आज 2 छोटी की है और अभी वो दूध पी रही है। तो सुबह नहीं पी थी, पराठा खा ली थी वो। दूध ये प्लास्टिक के ग्लास में पी रही है, बट मैं कभी उसको नहीं देती। बट उसने देख लिया है, कहीं से गिफ्ट मिला हुआ था तो उसको उसी में ही चाहिए था। और अब मैं आपसे शेयर कर रही हूँ वीडियो। ये वीडियो मुझे भेजा है सपना यादव ने, आगरा से। बहुत लंबे टाइम से जुड़ी हुई हैं वो इस चैनल से, और ये जनता कर्फ्यू का वीडियो उन्होंने शेयर किया है। और ये दूसरा वीडियो शेयर किया है पूजा शिंदे ने, वापी गुजरात से, और उनकी बेटी है क्यूट सी वेदिका शिंदे। तो ये वीडियो, मैं दोनों वीडियो आपसे शेयर कर रही हूँ। तो मेरा यहाँ पर खाना भी बन गया है और मैंने गाय के लिए निकाली है रोटी, जो कि मैं देने आई हूँ गाय को। बट मुझे दिख ही नहीं रही है यहाँ पर गाय। वो छोटी सी गाय खड़ी हुई है, गाय का बच्चा, बट ऊ किया, बट वो आई नहीं। तो मैंने अभी रख दिया साइड में, बाद में खिला देंगे। और यहाँ पर मैं अपनी प्लेट लगा लेती हूँ। सबने खा लिया है, उसके बाद मैं खा रही हूँ। तो पनीर का पराठा लिया है मैंने, रोटी ली है, और ये दही का सैलड वाला रायता बनाया है हम लोगों ने, भिंडी की सब्ज़ी, चटनी और पापड़, और दाल भी बनी हुई है। बट मेरा खाने का मन नहीं है, थोड़ा सा आराम किया मैंने खाना वाना खाने के बाद। फिर ना मम्मी को एक्चुअली बहुत दिन से लड्डू बनाने थे। एक्चुअली इन लोग घर पे है ना, तो इन लोगों को कुछ चाहिए होता है खाने के लिए। तो मम्मी ने सोचा चलो बढ़िया है, गुड़ के और आटे के मिक्स करके लड्डू बना देते हैं, तो इन लोगों को खाने के लिए हो जाएगा। कभी जैसे भूख भूख लगती है, नन्नू के लिए भी हो जाएगा। और हेल्दी रेसिपी है, जैसे ये हेल्दी डिश है जो भी है ये। तो मम्मी ने क्या किया है, सबसे पहले आटे को ना भून लिया है बढ़िया ब्राउनिश होने तक की। आपने देखा ना गोल्डन कलर का जैसा हो गया, तब तक की भून लिया है आटे को। और यहाँ पर अब मम्मी ने गुड़ भी लिया है साथ में, गुड़ को फोड़ रही हैं। जैसे 250 ग्राम गुड़ लिया है उन्होंने, 1 किलो आटा लिया है, ऐसे करके। और गुड़ को यहाँ पर हाथों से फोड़ लेना है, या फिर आप ये कर सकते हो, मम्मी क्या करती हैं, जैसे थोड़ा थोड़ा फोड़ लिया, जितना फूटा फूटा, फिर जो गर्म आटा उन्होंने भूना है ना, उसके ऊपर ही रख देंगी। इसकी क्योंकि अल्टीमेटली हमें सबको मिक्स करना है, तो ना उसी गर्म आटे की वजह से ना ये गुड़ काफ़ी है जो वो मेल्ट हो जाएगा। मम्मी यहाँ ना साथ में लड्डू बना रही है, साथ साथ में नन्नू भी यहाँ कुछ कुछ कर रही है। तो नन्नू यहाँ पर ना अभी खा रही है लड्डू, सॉरी पंजीरी, जो आटे की मैंने पंजीरी बनाई थी ना, वो खा रही है। तो बच्चों का ना बीच में कुछ कुछ चाहिए होता है खाने के लिए, तो लड्डू ये हेल्दी से बन जाएंगे, तो उस टाइम पे हम नन्नू को भी दे सकते हैं। तो इसके लिए मम्मी ने यहाँ पर काजू और ये बादाम है ना, उनको भून रही है। भैया ने भी काट दिए थे बैठ के, लोग फोकट तो बैठे ही हैं तो उन लोग से ड्राई फ्रूट्स ही कटवा लिए और बढ़िया बराबर काटे हैं। और ये आटा भुना हुआ रखा है, इसके अंदर ना गुड़ भी छिपा हुआ रखा हुआ है, वो जब तक ही मेल्ट हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा सा पिघल सा जाएगा, बहुत तो नहीं बट थोड़ा। और मम्मी ने यहाँ पर साथ में ले लिया है खसखस और नारियल का बूरा, घर में कस लिया था, और किशमिश। इनको भी घी में डाल के जल्दी से भून लेंगी। मम्मी को चाय पीने का मन है, तो मैंने बोला चलो सबकी चाय भी बना देते हैं। तो साथ में मैंने, आपने देखा, चाय भी रख दी है। और चाय पत्ती थोड़ी कम लग रही है, उसमें चाय पत्ती और डाल देंगे। और अभी गैस वगैरह भी बहुत गंदी हो रही है यार, प्लीज़ इसको इग्नोर करना, क्योंकि लड्डू बनाना तो सब फैल ही जाता है। तो ये ड्राई फ्रूट्स पक चुके हैं, मतलब भून चुके हैं। बच चुके हैं मखाने, मखानों को भी और भून, घी में ये सब हम भून रहे हैं। और इसको भूनने के बाद ये काफ़ी क्रिस्पी हो जाएंगे। चाय भी मेरी साइड में जो बना रही थी बन चुकी है, तो सौरभ के लिए लेकर आ गई हूँ मैं, और सौरभ यहाँ पर चाय पी रहे हैं। मम्मी को भी दे दी है मैंने चाय पीने के लिए, मम्मी भी वहाँ पर पी रही हैं। पीने के बाद फिर ये जो थोड़ा मोड़ा गुड़ बचा हुआ था, जो कि अच्छे से मतलब मेल्ट नहीं हो पाया था, तो उसको मम्मी ने, जो थोड़ी भी भारी चीज़ होती है ना, इसको सिलौटी वगैरह कुछ तो बोलते हैं, तो इसको ऐसे पीस दिया है उससे। और मखाने भी ना ऐसे फोल्ड लिया है अच्छे से, जिससे कि लड्डू बांधते बने। और इसमें मम्मी डालेंगी 2 कटोरी बूरा, थोड़ा सा, क्योंकि गुड़ हम
हमने कम लिया है ना, तो बूरा से थोड़ा सा मिठास ज़्यादा हो जाएगी और अच्छे लगेंगे। बहुत टेस्टी लड्डू बने थे, सही बता रही हूँ मैं। और इस तरीके से मम्मी मिक्स करती है, आपने देखा ना कुछ भी चीज़ बनाती है मम्मी लड्डू वगैरह तो इसी तरीके से मिक्स करती है, जिससे कि बूरा जो है ना वो बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए और टेस्ट जो है वो एक सा आए। कभी ऐसा ना हो कहीं बूरा ज़्यादा हो गया, मतलब शक्कर। कई लोग पूछ रहे थे बूरा क्या होता है, पिछली वीडियो में जब मैंने बेसन का लड्डू शेयर किया था। बूरा क्या होता है, शक्कर का ही बना होता है एक्चुअली ना। चाशनी बनाकर उसको सुखाया जाता है, फिर उसको फोड़ा जाता है, उस ऐसे बनता है मतलब बूरा। बट वो मार्केट में मिल जाता है, आप कभी भी जाओगे ना लेने के लिए हलवाई वगैरह या मिठाई वगैरह की शॉप में आएगी, वो मिल जाएगा। फिर यहाँ पर मम्मी सारे ड्राई फ्रूट्स मिला ले रही है और फिर पूरा अच्छे से मिक्स कर लेंगी। फिर इसके बाद लड्डू बांधना चालू करेंगी। लड्डू एक्चुअली बांध रही है मम्मी, लेकिन नन्नू इतना परेशान कर रही है, इतना परेशान कर रही है, तो मम्मी ने बोला ठीक है अभी रख देते हैं। फिर हम लोगों ने सोचा चलो मम्मी जब फ्री होंगी ना मम्मी रात में बांध देंगी। मुझसे तो बांधते बिल्कुल भी नहीं आता है, मैंने कोशिश भी की तो बट मुझसे नहीं होता है ये तो मम्मी बेचारी अकेले बांधती हैं। तो मम्मी ने बोला चलो रात को रामायण आएगी ना तो रामायण देखते देखते पूरे लड्डू बांध देंगे। अब ना चाय पीने के बाद थोड़ी सी एनर्जी आ गई है, तो मैंने बोला चलो ठीक है थोड़ा सा ये घर फैला हुआ है इसको जल्दी से फटाफट साफ़ कर देते हैं। गंदा तो हो ही जाता है, नन्नू का अलग सामान फैला हुआ होता है, बेडशीट वगैरह भी गंदी हो जाती है। मैं चलो यार अब सफाई हो ही जाए और एक साथ जल्दी जल्दी साफ़ कर लेते हैं, थोड़ा सा अच्छा लगेगा घर देखने में। और नन्नू ने बोला मम्मा लहंगा पहनाओ फिर म्यूज़िक लगाओ तो मैं डांस करूँगी, तो उसका ब्लूटूथ में गाना लगा हुआ है, वो डांस भी करते जा रही है, मैं यहाँ साफ़ भी करते जा रही हूँ। चलो तो फिर जल्दी से शाम के कामों में लग जाते हैं। तो सबसे पहले तो मैं सोफ़े के जो कवर है ना उनको पूरा अच्छी तरीके से झटकार दूंगी, क्योंकि ना इसी में सब लोगों का बैठना होता है। कई बार खाना भी इसी में ही खाते हैं बैठ के, कुछ ना कुछ खाते ही रहते हैं। नन्नू ने आज लड्डू खाया था ना, पंजीरी खाई थी तो पूरे में फैला दिया था। पंजीरी खाती तो कम है, मुँह में कम जाता है, फैल ज़्यादा जाता है, तो वो ना किरकिर किरकिर लगने लगता है। तो इस वजह से मुझे था कि जल्दी से ना पहले सोफ़ा झटकार देती हूँ, साफ़ कर देती हूँ। साथ में मैंने रूम्स की जो दोनों रूम है उनकी बेडशीट भी झाड़ दी है और फिर फटाफट झाड़ू लगा लेते हैं, जिससे कि ना जल्दी से साफ़ हो जाए। और सूरज ढलने के पहले, मतलब कि जो शाम की पूजा है ना उसके पहले जल्दी से झाड़ू बस हो जाए तो सही रहेगा। अच्छा, कई लोगों ने पूछा ना ये ब्लू कलर की हमारे यहाँ पे पाइप क्यों बिछी हुई है, मैं बताऊंगी वक्त आने पे। इसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न है, वो मैं आपको आराम से टाइम आने पे बताऊंगी। तो चलो झाड़ू वाड़ू हो गई है, जल्दी से मुंह वगैरह धो लेते हैं, थोड़ा सा फ्रेश फील होगा। तो गाइस अभी इस घर के मैंने सारे काम शाम वाले निपटा दिए, मतलब कि घर में वापस से झाड़ू पोछा नहीं झाड़ू करनी पड़ती है, क्योंकि इतना गंदा हो जाता है। एक तो नन्नू गंदा कर देती है और दूसरा ये जो दो लड़के हैं ना वो भी बच्चों से कम नहीं है, वो भी पूरे घर को फैला कर रखते हैं। मतलब कहीं यहाँ हम बैठेंगे तो वहाँ गंदा कर देंगे, चाहे जहाँ गंदा कर देंगे। उनको बोलो तो साफ़ कर देंगे, बट वही यार कौन बोल रहा है बार बार। तो एक बार शाम को ना एक बार झाड़ू लगा लो, बढ़िया झटकार लो सोफ़ा कवर बेडशीट, फिर उसके बाद अच्छा सा लगता है, मन को भी शांति मिलती है, थोड़ा अच्छा भी लगता है। उसके बाद कोई काम में मन लगता है यार, वरना ना बहुत मैसी सा लगता है ना, तो मेरे तो दिमाग में बहुत उथल पुथल सी मच रही होती है। एनीवे तो अभी मैं ना नन्नू है मम्मी के साथ, अब मैं जा रही हूँ पूजा करने जा रही हूँ। पूजा कर लेते हैं जल्दी से, फिर उसके बाद खाना वाना कुछ बनाएंगे। नन्नू का भी देखते क्या बनाना है। और हाँ, कल मैंने ना व्लॉग इसलिए नहीं डाला था, कल एक्चुअली मेरे पास व्लॉग तो था रिकॉर्ड किया हुआ, बट ना वो एडिट नहीं हो पाया था, तो डाल ही नहीं पाई थी, टाइम नहीं मिल पाया था कल, ऐसे समझ लो। और तबीयत भी सही सी नहीं लग रही थी। चलो अब जल्दी से लग जाते हैं पूजा पे और काम पे। बढ़िया फेस वॉश कर लिया है मैंने, अब कॉम कर लेती हूँ। तेल भी सोच रही मैं लगा लूँ यार, कल मंडे को हेयर वॉश कर लूँगी। और तो चलो जल्दी से चलते हैं पूजा रूम में। तो पूजा हो गई है, प्रसाद लगा दिया है भगवान को दूध का। और ये हैं मेरे लड्डू गोपाल, जिनको लड्डू का भोग लगा हुआ है, सुबह वाला रखा हुआ है। फिर ये प्रसाद हम लोग खा लेंगे रात तक में। और ये हैं साईं बाबा, ये साईं बाबा ना मेरे देवर ने दिया है, गौरव भैया हैं जो, उन्होंने दिया हुआ है। ये साईं बाबा पीतल के हैं, तो उनको नहला भी लो अच्छे से, बढ़िया। मंदिर भी था उनके पास, तो मंदिर के साथ ही दिया है उन्होंने। जब वो पढ़ाई करते थे, MBBS कर रहे थे, तब ये साईं बाबा उनके साथ थे, फिर उन्होंने यहाँ पर रख दिए ये वाले घर पे। तो चलो पूजा करने के बाद आ जाते हैं डिनर बनाने के लिए। मैंने आटा गूँथ लिया है रोटी के लिए, और साथ में ना मैंने कद्दू की सब्ज़ी भी रख दी है नन्नू के लिए। तो गरम रोटी और कद्दू की सब्ज़ी वो बहुत अच्छे से खा लेगी नन्नू। और ना आज थोड़ा जल्दी भी हो रही है, क्योंकि 9 बजे वो दिए जलाने हैं ना, तो अभी 7:45 करीब हो रहा है, तो लग रहा है जल्दी से रोटी वोटी बनाकर
फ्री हो जाए, फिर 9 बजे आराम से दिए जलाएंगे। फिर आज रामायण भी आनी है, रामायण का हालांकि टाइम थोड़ा सा लेट हो गया है, वो अच्छी बात है, बट उसके पहले मैं सोच रही हूँ ना पूरा किचन का काम फिनिश हो जाए, इत्मीनान से बैठ के दिए जलाएं और बाकी का काम करें। तो ये रोटी की रेसिपी के लिए भी बहुत लोगों ने बोला है कैसे बनाती हूँ, कैसे फूलती हैं रोटियाँ। तो जिस तरीके से मैं बनाती हूँ मैं उसकी रेसिपी फॉर श्योर शेयर करूँगी आगे आगे वाले व्लॉग में, 2-3 दिन बाद कभी तो ज़रूर शेयर करूँगी। और मैं यहाँ पर रोटी बना रही थी और साथ में भैया यहाँ पर आगे हैं दाल फ्राई करने के लिए। शोभित भैया है ना, ये मतलब फ्राई करने में बहुत ज़्यादा मतलब ट्रेंड है। कुछ भी चीज़ फ्राई करना, दाल फ्राई या सब्ज़ी या फिर पास्ता वगैरह, बहुत टेस्टी और यमी खाना बनाते हैं। और दाल तो उन्होंने मतलब दाल बनाने में ना उन्होंने कम से कम 10-15 मिनट लिए, मान लो आप लोग करेंगे ना 2 मिनट में। हालांकि उन्होंने बेचारे ने प्याज भी काटी थी, मिर्च भी काटी थी, टमाटर मैंने बोला था सब काट के दे रही हूँ, आप रुक जाओ। बोले नहीं मैं काट लूँगा। तो यहीं पर खड़े होकर काट रहे हैं वो, और यहीं पर फ्राई कर दी। और इतनी मस्त वाली दाल बनाई ना, और हम लोग यहाँ पर बातें भी करते जा रहे थे, पता नहीं क्या क्या ज़माने भर की बातें करें, कहीं इसके बारे में कहीं उसके बारे में। मेरा शोभित भैया का ऐसा ना, शोभित भैया मेरे साथ इंदौर में रहे हैं काफ़ी टाइम, और जब मैं प्रेग्नेंट थी ना तो भैया तो मतलब मेरे लिए तरह तरह की चीज़ें लाते थे खाने के लिए, मेरे मुंह से बस निकल जाए। मैं बोलती थी भैया सीताफल खाने का मन है अगर, तो वो लेकर आ जाते थे। वो कस्टर्ड एप्पल जो होता है ना, वो मतलब पता नहीं ढूंढ ढांड के ले ही आते थे भैया। और नन्नू को भी मतलब, नन्नू और इनकी तो बहुत ज़्यादा वो बनती है। गौरव भैया से ना थोड़ी सी मैं ना नपी तुली बातें करती हूँ, मतलब जितनी बातें हो जाए मुझे ऐसे होता है उनके साथ। शोभित भैया से थोड़ा खुला हुआ टाइप से है, क्योंकि वो साथ में रहे ना तो इस चीज़ का फ़र्क पड़ता है। ये देखिए दाल का मसाला कितना बढ़िया उन्होंने फ्राई किया है, बटर डाल के एक्चुअली उन्होंने बनाया है, घी तो नहीं यूज़ किया उन्होंने, जो अमूल का बटर आता है वो डाला है। अब इसमें फटाफट डाल देंगे वो दाल, और अच्छी चटपटी दाल, मतलब मसाले बिल्कुल हिसाब से डालना, ना कुछ ज़्यादा ना कुछ कम। कलर ही देखो कितना बढ़िया आया है दाल का। हम लोग ऐसी बना देते हैं जल्दबाजी में, बट इन लोग ना एक चीज़ टाइम लेकर बनाते हैं। बहुत अच्छी बनी थी दाल। मैंने भी खाना नहीं खाया है, शोभित भैया और सौरभ ने, मम्मी ने खा लिया है खाना। अब मैं नन्नू को थोड़ा सा यहाँ पर पढ़ा दे रही हूँ, वरना फिर उसका थोड़ी देर बाद सोने का टाइम हो जाएगा। उसको पढ़ाने के बाद फिर दिए जलाना भी है ना, उसके लिए वो काम भी करना है। जब तक मैं नन्नू को पढ़ा रही थी तब तक मम्मी ने बढ़िया यहाँ पर दिए वगैरह तैयार कर दिए थे, पूजा की थाली, मतलब कि पूजा क्या, दियों की थाली। तो मम्मी ने 2 कैंडल्स भी निकाल लिए थे और दीपक भी निकाल ली थी। फिर जल्दी से मैं इनको जला देती हूँ। और पता नहीं किस होशियार का काम है, तो शोभित भैया का काम है तो सौरभ का काम है, समझ में नहीं आ रहा। मैं ना यहाँ पर दिया जला रही थी, और जलाते जलाते किसी ने, मैंने ट्राईपॉड इतने बढ़िया से सेट किया, और ट्राईपॉड है तो किसी ने इधर उधर कर दिया, दिमाग ही ख़राब हो गया। मैंने पूछा था हालांकि किसका काम है, सौरभ ने बोला मैंने तो नहीं किया, मैंने तो नहीं किया, मुझे पूरा डाउट है उन्होंने ही किया है। खैर ठीक है, चलो ठीक है, आपको तो समझ में आ गया ना, दिया जलाया है और फिर रख भी दिया है। लेके आ रही हूँ मैं 1 मिनट। बाहर रहना है घर के, बताओ यार, मानना पड़ेगा। पूरी लाइट्स ऑफ है घर की। लोगों देखिए, मतलब अप्रैल में ही इस बार हम लोग ने दिवाली बना ली है। और वाह यार देखो पूरा खिल रहा है, मतलब पूरा मस्त सबने अपने छत पे लगा। कैमरे में इतना अच्छा नहीं आ पा रहा जितना कि रियल में लग रहा है। और आई गेस ये ऐसा हाल हर जगह का होगा, जितने भी व्यूअर्स होंगे आप लोग जो देख रहे हैं इस वीडियो को, सबके यहाँ पे अभी इस टाइम पे जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ ऐसे ही हाल होगा। एक बार आप छत पे जाकर ज़रूर देखना, बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है सच में। दिवाली में भी इतना अच्छा नहीं लगता सही बताऊँ तो, है ना। दिवाली में भी इतने लोग ऊपर छत पे नहीं दिए जलाते जितने अभी जला। हाँ, और टाइमिंग ना एक वो जो है,
एक्चुअली ना 9 बजे का जो टाइम रखा गया था ना, उस वजह से सबके घर में एक साथ दिए जले। और ख़ास बात ये है ना, वैसे दिवाली में तो क्या होता है, दिवाली में लाइट वगैरह भी हम ऑन कर देते हैं तो दिए की रोशनी पता नहीं चलती है। आज सबने घर में लाइट्स ऑफ की है, फिर दिए जलाए, तो हर जगह के अलग अलग दिए दिख रहे हैं। बहुत ही अच्छा लग रहा था। और मुझे पता है कल मेरी वीडियोज़ को इस टाइम पर बहुत कम लोग देख रहे थे, क्योंकि हर कोई अपने यहाँ पर दिए जलाने गया हुआ था। बट ये काम है जो कि हम सबको करना चाहिए। इससे पता चलता है कि हम एक यूनिटी है, हम सब साथ में हैं, कोरोना वायरस से हमें लड़ना है। तो चलो नीचे आकर मैं अब डिनर ले लेती हूँ। मैं बस खाने के लिए रह गई थी, तो छोटी सी प्लेट में ही मैंने ले लिया है अपना खाना। मुझे ये नहीं रहता कि बड़ी प्लेट में लूँ या कैसा। और यहाँ रामायण भी आना स्टार्ट हो गई है और मम्मी के लड्डू बनना स्टार्ट हो गए हैं। और यहाँ हम सब रामायण देख रहे हैं। नन्नू ने अपनी दुकान बिछा ली है और बस वो अपनी दुकान के साथ ही, और यहाँ पर वो फ्रूटी भी पी रही है। तो चलो अभी ना इस व्लॉग को ख़त्म करते हैं यार। लाइक तो कर ही देना इस व्लॉग को, शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर इस तरह के और भी व्लॉग्स आपको देखने हैं तो चलो मिलते हैं अगले व्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर एंड गुड नाइट। लाइक कर देना गाइस प्लीज़।